जी कब से तकलीफ थी आपको ये? जनवरी से। जी अभी ASL सेंटर में आपका ट्रीटमेंट चल रहा है, तो कैसा है अभी? लकब से थोड़ा कम है। हाँ, वॉकिंग जो स्टाइल है वो पहले थोड़ा चेंजेस करें। अभी चेंजेस है, मसल सब डेवलप हो रहा है क्या? आपको क्या तकलीफ थी? सब सर्जन्स ऑपरेशन का अच्छी करें, सजेस्ट करें। क्या प्रॉब्लम करके बोले? हिप्स जॉइंट से चेंज करना, हिप जॉइंट चेंज करना है। कैल्शियम बिल्कुल स्टॉप। जी अभी हाँ रगा ब्लॉक हो गई। अभी जो क्या प्रॉब्लम कर को इनोफाइन कर क्या बोले आपको? वो रगा ब्लॉक होगी, उसे रिलीज करना चाहिए। कैल्शियम तो स्टॉप पर उसमें बड़ा कर देता और स्लो ऑयल। जी अभी कैसा लग रहा है? अब अल्लाह का फजल अब जरा लगा ऐसा फर्क बहुत फर्क है, बहुत फर्क है। 30 to 40% फर्क हो गया। हाँ एक तो रिप्लेसमेंट की जरूरत नहीं है। जरूरत नहीं पड़ी। हाँ, नहीं तो जॉइंट रिप्लेसमेंट कराने वाले थे। करना